सकते हैं हमारे यहाँ के लोग पटाखे में आ रहे हैं भाई मेरे। और ये देखो हमारे साथ के लोग, ये देखो भाई हमारा परिवार, हमारे साथ के लोग हैं, लोग पटाखे में आ रहे हैं, बहुत मौज आ रही है। तो गाइस आप देख सकते हैं। तो कब याद आए अगर कोई बोल तो ईंट मार दूं सारे देख सकते हैं ये बंदा पटाखा लेता है। हेलो गाइस बैठो गाइस। अरे कौन है पागल गाइस भैया गाइस ये भैया इनके जाके मारे। तू कहां भाग रहा है कैमरे में? आगे जा आगे।